दोस्तों नमस्कार। नोट्स बोनस में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हेल्थ असेसमेंट। हेल्थ असेसमेंट में हम देखेंगे कि टाइप ऑफ हेल्थ असेसमेंट, कंपोनेंट ऑफ हेल्थ असेसमेंट, फिर बाद में हेल्थ असेसमेंट के बाद में हम पढ़ेंगे फिजिकल एग्जामिनेशन। इम्पोर्टेंट टॉपिक है फिजिकल एग्जामिनेशन। एग्ज़ाम में इसके रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछ रखे हैं, वो बताएंगे कौन कौन से क्वेश्चन पूछ रखे हैं। बने रहिए हमारे साथ। तो बात करते हैं हेल्थ असेसमेंट की। हेल्थ असेसमेंट के कितने टाइप होते हैं हेल्थ असेसमेंट के? फर्स्ट होता है कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ असेसमेंट। कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ असेसमेंट मीन्स, कॉम्प्रिहेंसिव मतलब पूरा, डिटेल्ड हेल्थ असेसमेंट, जिसमें हम पेशेंट की ईच एंड एवरीथिंग हेल्थ के रिलेटेड जो भी इश्यू है असेस करते हैं, उसकी हेल्थ हिस्ट्री लेते हैं, उसकी फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं। ठीक है। और ये कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ असेसमेंट कब करते हैं? जब पेशेंट फर्स्ट टाइम हॉस्पिटल विजिट करता है तो। ठीक है। जब पहली बार दिखाना चाहते तो हम कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ असेसमेंट करते हैं। अब कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ असेसमेंट इसलिए करते हैं कि टू फाइंड आउट डिजीज़, कॉज ऑफ डिजीज़। फिर दूसरे करते हैं हम, दूसरा हेल्थ असेसमेंट टाइप है ऑनगोइंग या टाइम लैप्स हेल्थ असेसमेंट। ऑनगोइंग में जैसे पेशेंट कंटिन्यू ओपीडी में आ रहा है, दिखा रहा है, तो हम उसमें रेगुलर इंटरवल के दौरान हेल्थ असेसमेंट करते हैं। ठीक है। तीसरा आता है फोकस्ड हेल्थ असेसमेंट। फोकस्ड हेल्थ असेसमेंट में हम स्पेसिफिक हेल्थ प्रॉब्लम को फाइंड आउट करने के लिए, या स्पेसिफिक हेल्थ प्रॉब्लम में हम फोकस्ड हेल्थ असेसमेंट करते हैं। ठीक है। फिर फोर्थ नंबर है इमरजेंसी हेल्थ असेसमेंट। इमरजेंसी हेल्थ असेसमेंट ये हम जब करते हैं तब इमरजेंसी सिचुएशन हो, ठीक है, और फेटल कंडीशन नहीं हो पेशेंट की, उसको डिटरमाइन करने के लिए हम इमरजेंसी हेल्थ असेसमेंट करते हैं। एक बार कोई भी फेटल कंडीशन बचाने के लिए जो सबसे इमरजेंसी में असेसमेंट करते हैं उसको इमरजेंसी हेल्थ असेसमेंट बोलते हैं। फिर बात करते हैं कंपोनेंट्स ऑफ हेल्थ असेसमेंट। कंपोनेंट्स ऑफ हेल्थ असेसमेंट के क्या क्या कंपोनेंट है? कंपोनेंट ऑफ हेल्थ असेसमेंट में सबसे पहले कंपोनेंट हेल्थ असेसमेंट का सब्जेक्टिव हेल्थ हिस्ट्री जो कि एक सब्जेक्टिव है। और फिजिकल एग्जामिनेशन जो कि ऑब्जेक्टिव है। फिजिकल एग्जामिनेशन से बहुत बार क्वेश्चन आ रखे हैं। ये फिजिकल एग्जामिनेशन एक हेल्थ असेसमेंट का कंपोनेंट है। ठीक है। अब बात करते हैं हम फिजिकल एग्जामिनेशन की। फिजिकल एग्जामिनेशन में हम क्या करते हैं? सिस्टमेटिक इन्वेस्टिगेशन ऑफ बॉडी टू कलेक्ट ऑब्जेक्टिव डाटा बाय वेरियस टेक्निक।
ये एक सिस्टमेटिक इन्वेस्टिगेशन है ऑफ बॉडी। तो इसमें हम क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं ऑब्जेक्टिव डाटा। ऑब्जेक्टिव डाटा, डाटा दो प्रकार के होते हैं, एक सब्जेक्टिव डाटा, एक ऑब्जेक्टिव डाटा। सब्जेक्टिव डाटा जो पेशेंट हमें बताता है वो सब्जेक्टिव डाटा है, और जो हम पेशेंट में देखते हैं वो ऑब्जेक्टिव डाटा है, ठीक है। और फिजिकल एग्जामिनेशन हम वेरियस टेक्निक यूज में लेते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन करते हुए टाइम, टेक्निक्स। तो वो कौन कौन सी टेक्निक है हम जो फिजिकल एग्जामिनेशन करते टाइम यूज में लेते हैं, तो वो देखते हैं। तो फर्स्ट टेक्निक है टेक्निक ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। तो इसमें सबसे पहले हम करते हैं इंस्पेक्शन पेशेंट में, बाद में पाल्पेशन, परकशन, अस्कल्टेशन, मैनिपुलेशन, सिक्स्थ ऑल्फैक्शन। ये हम टेक्निक यूज में लेते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन के दौरान। बात करते हैं इंस्पेक्शन की। इंस्पेक्शन में हम क्या करते हैं, तो इंस्पेक्शन में हम विजुअल एग्जामिनेशन करते हैं बॉडी का। ठीक है, इसमें हम इंस्पेक्ट करते हैं बॉडी की पोजीशन में, जैसे हाइपोसिस है, लॉर्डोसिस, ऐसी तो नहीं है। अपीयरेंस, पेशेंट की अपीयरेंस देखते हैं, पेशेंट फैटिग नहीं लग रहा है, या थोड़ा पेशेंट जैसे डिहाइड्रेट है तो संगन नहीं है, ऐसे। फिर साइकोमोटर एक्टिविटी, पेशेंट की साइकोमोटर एक्टिविटी भी देखते हैं इसमें। पेशेंट की बॉडी का कलर देखते हैं, पेशेंट की बॉडी में कोई एडिमा तो नहीं है वो देखते हैं। सिमेट्री मतलब सिमेट्री हम कह सकते हैं कि जैसे मतलब बॉडी को राइट और लेफ्ट दोनों एक समान दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं। जैसे हम सिमेट्री मीन्स हम बॉडी को राइट, जैसे ये हमारी बॉडी है तो इसमें जैसा हमें राइट में दिख रहा है वो लेफ्ट में दिखना, जैसे लेफ्ट में भी होना चाहिए। सिमेट्री होनी चाहिए, मतलब समानता होनी चाहिए बॉडी में, ठीक है, सिमेट्री। और लोकेशन देखते हैं कि वहाँ कहाँ कुछ मतलब कोई भी जैसे लीजन वगैरह हो रखा है तो कौन सी लोकेशन में है, क्या है ये। इंस्पेक्शन फुली वेंटिलेटेड एरिया में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि इंस्पेक्शन पेशेंट का वहाँ कर रहे हैं जहाँ घुटन महसूस हो रही है तो हमें फॉल्स डाटा मिल सकते हैं। और लाइटन एरिया, हल्का एरिया, ऐसा मतलब ऐसे नहीं कंजेस्टेड एरिया में हो, लाइटन एरिया होना चाहिए और वेंटिलेटेड होना चाहिए इंस्पेक्शन करते टाइम जो एरिया हो वो। फिर सेकंड है पाल्पेशन। पाल्पेशन में हम एग्जामिनेशन ऑफ बॉडी बाय यूजिंग सेंस ऑफ टच, इसमें बॉडी का एग्जामिनेशन करते हैं बाय सेंस ऑफ टच। सेंस ऑफ टच के थ्रू हम बॉडी का एग्जामिनेशन करते हैं। ये किस लिए करते हैं, इट इज असेस टेक्सचर, बॉडी का टेक्सचर, मॉइस्चर, टेम्परेचर,
फिर टर्गर, टेंडरनेस, और डिस्टेंशन। ये सब हम पाल्पेशन मैसेज करते हैं। बॉडी का टेक्सचर कैसा है? टेक्सचर मीन्स हम कह सकते हैं बॉडी एक तरीके से जो बनावट रहती है, जैसे कि बॉडी में कहीं मतलब रीजन वगैरह तो नहीं हो रखे हैं, टेक्सचर, इंटीग्रिटी, कोई स्किन इंटीग्रिटी मतलब जो ब्रेकडाउन नहीं हो रखी हो, स्किन इंटीग्रिटी, मॉइस्चर, बॉडी का मॉइस्चरनेस देखते हैं, कहीं बॉडी ड्राइनेस तो नहीं है, डिहाइड्रेटेड नहीं है। टेम्परेचर चेक करते हैं बॉडी का पाल्पेशन से। टर्गर भी हम पाल्पेशन से चेक करते हैं, ठीक है। टेंडरनेस, डिस्टेंशन, ये सब। टर्गर मीन्स हम कह सकते हैं टर्गर मीन्स हम कह सकते हैं कि पेशेंट की जो होती है स्पीड। टर्गर मीन्स स्पीड। इसमें हम एब्जॉर्बेशन है, जो भी मतलब टिपिकली एब्जॉर्बेशन प्रेशर, जो फ्लूइड है उसमें टर्गरनेस मतलब फ्लूइड का कलेक्शन तो नहीं हो रखा है कहीं सेल्स वगैरह में, वो टर्गर चेक करते हैं। टेंडरनेस मतलब जब हम पेशेंट को पाल्पेट करते हैं तब दर्द हो रहा है तो वो टेंडरनेस है। डिस्टेंशन मतलब फुला हुआ, ये पाल्पेशन हो गया। पाल्पेशन भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है लाइट पाल्पेशन, एक होता है डीप पाल्पेशन। लाइट पाल्पेशन और डीप पाल्पेशन। लाइट पाल्पेशन में हम 1 सेंटीमीटर डेप्थ तक करते हैं, 1 सेंटीमीटर डेप्थ तक दबाते हैं, और डीप पाल्पेशन में 4 सेंटीमीटर डेप्थ तक हम दबा सकते हैं, ठीक है। फिर होता है बाईमैनुअल, एक होता है बाईमैनुअल पाल्पेशन। इसमें हम बोथ हैंड से ये पाल्पेशन करते हैं, बोथ हैंड यूज में लेते हैं इसमें, ठीक है। तो सेंसिंग हैंड होते हैं जो टच, और एक्टिवेटेड हैंड है वो जो प्रेशर। दो हैंड में एक तो सेंसिंग हैंड होगा जो टच करेगा, और एक्टिव हैंड होगा जो प्रेशर देगा, ठीक है। जैसे इसमें ये कोई पेशेंट है, इसमें जो ये है वाला हैंड है जो पेशेंट की बॉडी से टच हो रहा है, तो उसको तो बोलेंगे सेंसिंग हैंड। जो इसके ऊपर ये दूसरा हैंड है जो प्रेशर दे रहे हैं, उसको बोलेंगे एक्टिव हैंड, ठीक है। फिर बात आती है लाइट पाल्पेशन शुड बी डन बिफोर डीप पाल्पेशन। लाइट पाल्पेशन होता है वो डीप पाल्पेशन से पहले करते हैं। आ रखा है क्वेश्चन, डीप पाल्पेशन से पहले हम लाइट पाल्पेशन करते हैं, बहुत से एग्जाम में क्वेश्चन आ रखा है ये। पाल्पेट टेंडर एरिया एट लास्ट, टेंडर एरिया है वो सबसे लास्ट में पाल्पेट करते हैं, यह भी क्वेश्चन आ रखा है प्रीवियस एम्स के पेपर्स में, कि जो टेंडरनेस एरिया है वो कब पाल्पेट करते हैं। ड्यूरिंग फिजिकल एग्जामिनेशन ए पेशेंट कंप्लेनिंग टेंडरनेस एरिया इन एब्डोमेन या राइट इलियक फुसा या एपिगेस्ट्रिक में, तो आप उसको कब पाल्पेट करोगे, ठीक है। पाल्पेट हम अगर उसको शुरू में नहीं करेंगे, सबसे लास्ट में उसको पाल्पेट करेंगे, पहले उसके पास में पाल्पेट करेंगे, सबसे लास्ट में उसको टेंडरनेस एरिया वालों को पाल्पेट करेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। फिर डोर्सल सरफेस यूज में लगते हैं, ठीक है। बॉडी टेम्परेचर हम अगर चेक करते हैं तो डोर्सल सरफेस मतलब ये जो हाथ की हथेली बोलते हैं हम, ठीक है, उसके उल्टी वाली दूसरी साइड हाथ की, ठीक है, उसको डोर्सल सरफेस बोलते हैं, वो हम यूज में लेंगे। फिर बात करते हैं परकेशन की। परकेशन भी इम्पोर्टेंट है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन आ रखे हैं, तो इसमें देखते हैं। इसमें हम करते हैं एग्जामिनेशन बाय टेपिंग। परकेशन में क्या करते हैं हम, एग्जामिनेशन बाय टेपिंग, एग्जामिनेशन डन बाय टेपिंग अवर बॉडी टू प्रोड्यूस साउंड। इसमें टेपिंग के थ्रू बॉडी में साउंड प्रोड्यूस होती है, उससे एग्जामिनेशन करते हैं।
अब इसमें अलग अलग पार्ट में अलग अलग बॉडी में साउंड निकलेगी। तो इसमें मेनली 5 प्रकार की हमें साउंड देखने को मिलती है परकशन में। पहली है टेम्पेनिक। टेम्पेनिक में ये लाउड म्यूजिकल साउंड होती है, म्यूजिकल वाइब्रेटिंग साउंड, लाउड म्यूजिकल वाइब्रेटिंग साउंड। ये हमें एब्डोमिनल रीजन में सुनाई देती है। ठीक है, फिर आती है हाइपर रेजोनेंस। क्वेश्चन आ रखा है हाइपर रेजोनेंस का, टिम्पेनिक का, सब के क्वेश्चन आ रखा है कि हमें टिम्पेनिक परकेशन में टिम्पेनिक साउंड कहाँ सुनाई देती है। तो इसमें ऑप्शन में रहता है एब्डोमन, लंग्स, लीवर और या चेस्ट। ठीक है, या बोनी पार्ट। तो हमें कहाँ सुनाई देती है ये टिम्पेनिक वाली? एब्डोमन में। फिर बात आती है हाइपर रेजोनेंस। हाइपर रेजोनेंस एक लाउड रेजोनेंस आवाज़ रहती है जो हमें हाइपर इन्फ्लाटेड लंग्स में, जब हम गहरी सांस लेते हैं, गहरी सांस लेने के बाद जब हम टैप करते हैं लंग्स वाले एरिया को, तब हमें ये हाइपर रेजोनेंस वाली आवाज़ सुनाई देती है। आ रखा है क्वेश्चन एम्स में, क्या हाइपर रेजोनेंस आवाज़ हमें कब कहाँ सुनाई देती है? तो हाइपर रेजोनेंस आवाज़ हमें हाइपर इन्फ्लाटेड लंग्स में सुनाई देती है। फिर आती है रेजोनेंस। रेजोनेंस ये हमें मॉडरेट टू लाउड म्यूजिकल लाउड साउंड है, ये मॉडरेट टू लाउड साउंड है और ये हमें नॉर्मली सुनाई देती है नॉर्मल लंग्स में। नॉर्मल लंग्स में हमें ये सुनाई देती है। और हाइपर रेजोनेंस हाइपर इन्फ्लेटेड लंग्स में ये हमें एम्फाइसीमा में इसमें सुनाई देती है। ठीक है, नॉर्मल लंग्स में हमें रेजोनेंस आवाज़ सुनाई देती है। आ रखा है क्वेश्चन, हम परक्यूशन कर रहे हैं, नॉर्मल लंग्स फाइंड आउट करने के लिए हमें कौन सी आवाज़ सुनाई देती है? तो हमें रेजोनेंस आवाज़ सुनाई देती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे क्वेश्चन आ रखे हैं। 5 टाइप है, 5 प्रकार से साउंड निकलती है परक्यूशन में और 5 से क्वेश्चन आ रखे हैं। फिर बात आती है डल। 4 नंबर, डल में हमें सुनाई देती है सॉफ्ट टू मॉडरेट साउंड, सॉफ्ट साउंड सुनाई देती है जो कि मॉडरेट होती है। वो हमें सुनाई देती है लीवर में, हार्ट में और स्प्लीन में। ये हमें डल साउंड वो सुनाई देती है लीवर, हार्ट और स्प्लीन में। आ रखा क्वेश्चन है, परक्यूशन के दौरान आप लीवर वाले एरिया में टैपिंग कर रहे हैं तो कौन सी साउंड आपको सुनाई देगी? तो उसमें हमें डल साउंड सुनाई देगी। बहुत बार क्वेश्चन आ रखा है डल साउंड का। फिर बात करते हैं फ्लैट। फ्लैट साउंड हमें सुनाई देती है बोनी एंड मसल्स में, बोन और मसल्स वाले एरिया में। ठीक है, सॉफ्ट साउंड रहती है, ये हमें बोन या मसल्स वाले एरिया में सुनाई देती है। ठीक है, अब परक्यूशन भी हम 2 प्रकार से करते हैं, टाइप ऑफ परक्यूशन। टाइप ऑफ परक्यूशन 2 प्रकार से करते हैं हम टाइप ऑफ परक्यूशन को भी। एक तो डायरेक्ट सीधे हैंड से करते हैं, सिंगल हैंड से। ठीक है, दूसरा करते हैं इनडायरेक्ट, डायरेक्ट परक्यूशन और इनडायरेक्ट परक्यूशन। डायरेक्ट परक्यूशन हम सिंगल हैंड यूज में लेते हैं और इनडायरेक्ट परक्यूशन में हम बोथ हैंड यूज में लेते हैं। बोथ हैंड में अब एक तो होता है फ्लेक्सर, क्वेश्चन आ रखा है इम्पोर्टेंट, फ्लेक्सर, और एक होता है फ्लेक्सीमीटर। फ्लेक्सर स्ट्राइकिंग फिंगर, जिस फिंगर से हम एब्डोमेन की, जो एब्डोमेन है, किसी भी बॉडी के किसी भी पार्ट को हम ठोक रहे होते हैं उसको स्ट्राइकिंग फिंगर। और फ्लेक्सीमीटर है, जैसे फ्लेक्सीमीटर उसको बोलते हैं जिस हमारे फिंगर के ऊपर फिंगर रखें, जो फिंगर हमारे फिंगर को ठोक रही होती है उसको हम बोलते हैं फ्लेक्सीमीटर। जैसे ये हमारी बॉडी है, ये हैंड है। ठीक है, ये हो गया जो हमारी बॉडी से सीधे डायरेक्ट कांटेक्ट में फ्लेक्सर।
ठीक है। और अब दूसरा हैंड हम लेके आ रहे हैं, इस हैंड से हम इसके ऊपर स्ट्राइकिंग कर रहे हैं, ठोक रहे हैं, तो वो हो गया फ्लेक्सीमीटर। ठीक है, समझ में आ गया फ्लेक्सियर और फ्लेक्सीमीटर। जब हम परक्यूशन करते हैं तो इसमें एंगल जो ये लेते हैं तो 90 डिग्री एंगल का रहता है। ठीक है, फिर बात करते हैं हम अस्कल्टेशन की। अस्कल्टेशन में हम यूज में लेते हैं एग्जामिनेशन बाय यूजिंग लिसनिंग बॉडी साउंड बट प्रोड्यूसिंग, जो कहते हैं स्टेथोस्कोप से हम अस्कल्टेशन करते हैं। ठीक है। टाइप ऑफ अस्कल्टेशन, टाइप ऑफ अस्कल्टेशन में हमारे होते हैं एक तो डायरेक्ट अस्कल्टेशन और एक होता है इनडायरेक्ट अस्कल्टेशन। डायरेक्ट अस्कल्टेशन में हम डायफ्रामेटिक हाई पिच सुन सकते हैं, जैसे ये स्टेथोस्कोप का एक तो स्टेथोस्कोप ऐसा होता है हमारा, ऐसा, सॉरी, जो स्टेथोस्कोप होता है वो ऐसा होता है। ठीक है, जो ये वाला एरिया होता है वो डायफ्रामेटिक एरिया होता है और ये वाला होता है बेल। जब हम हाई पिच की आवाज़ सुनते हैं तो वो डायफ्रामेटिक एरिया से सुनते हैं और लो पिच की आवाज़ सुनते हैं वो हम बेल से सुनते हैं। फिर बात आती है ओल्फैक्शन की। ओल्फैक्शन में हम एग्जामिनेशन बाय डिटेक्टिंग बॉडी ओड्यूर, जो भी स्मेल आती है बॉडी ओडोर, उससे हम ओल्फैक्शन एग्जामिनेशन करते हैं। जैसे कि डायबिटीज़ की एसिडोसिस के पेशेंट में फ्रूटी ऑडर की ब्रीथिंग होती है। ठीक है, ये हम ओल्फैक्शन के थ्रू देखते हैं। और अगर यूटीआई में तो अमोनिया की। ठीक है, फिर बात करते हैं मैनिपुलेशन में। मैनिपुलेशन में हम एग्जामिनेशन बाय मूविंग बॉडी पार्ट्स टू असेस देयर फ्लेक्सिबिलिटी, इसमें बॉडी पार्ट्स को मूवमेंट करवाते हैं और उसकी फ्लेक्सिबिलिटी असेस करते हैं। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आता है इसमें कि ऑर्डर ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन क्या रहता है। ऑर्डर ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन रहता है इंस्पेक्शन, सबसे पहले इंस्पेक्शन, फिर पाल्पेशन, परक्यूशन और अस्कल्टेशन। इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परक्यूशन और अस्कल्टेशन। पर एब्डोमिनल केसेस में इम्पोर्टेंट है, अगर हम एब्डोमिन का असेसमेंट कर रहे हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन कर रहे हैं या फिजिकल एग्जामिनेशन कर रहे हैं, तो इसमें उल्टा हो जाएगा। उल्टा क्या, पहले होगा इंस्पेक्शन, बाद में होगा अस्कल्टेशन, बाद में होगा परक्यूशन, बाद में होगा पाल्पेशन। पाल्पेशन सबसे लास्ट में। इम्पोर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आ रखा है कि ड्यूरिंग एब्डोमिनल एग्जामिनेशन द ऑर्डर ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन इज, उसमें 4 ऑप्शन दे रखे हैं, जो ये ऑर्डर वाला है, पहले इंस्पेक्शन, फिर अस्कल्टेशन, फिर परक्यूशन, फिर पाल्पेशन, ये ऑर्डर हमें टिक करना रहता है। ठीक है, एक होता है गोनियोमीटर। गोनियोमीटर जो एक डिवाइस होता है जो जॉइंट एंगल को मेजर करने के लिए हम यूज में लेते हैं। तो ये फिजिकल एग्जामिनेशन या हेल्थ असेसमेंट पूरा हो गया है। प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, हम ऐसे ही वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। थैंक यू वेरी मच।